ਫਿਰ ਵਿਸ਼ਕਾ ਲੈਣਾ, ਜਿਹੜੀ ਵਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਵੀ ਮਤਲਬ ਮੰਜ਼ੂਰ ਹੋ, ਉਹ ਫਿਰ ਵੱਧਦਾ ਜਾਂਦਾ ਕੰਮ ਵੱਧਦਾ ਜਾਂਦਾ। ਉਹ ਸਾਰਾ ਪਹਿਲੇ ਲੱਗ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਮੈਜਿਕ ਸ਼ੈਡਿੰਗ ਵੀ ਸੀ ਸਾਰਾ ਦੇਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਐਸੇ ਬੁੱਤ ਤੋੜੇ ਨੂੰ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇ। ਜ਼ੋਪਾ ਸ਼ੌਕ ਇੱਕ ਮੈਗਜ਼ੀਨ ਹੈ ਕਰਾਚੀ ਦਾ, ਜਮਾਤੋ ਦਾਵਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਮੈਂ ਪੇਤੀ ਜਾਦੂ ਕਰਾਵੜ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਪੜ੍ਹੀ ਅਤੇ ਉਹ ਇੰਨੀ ਪਸੰਦ ਆਈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸੋਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਹਾਣੀ ਅਸੀਂ ਛਾਪੇ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਫਤੀਆਨੇ ਅਜ਼ਾਮ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਵੀ ਆਇਆ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਫੀਜ਼ੀਬਲ ਹੈ ਸਟੋਰੀ। ਉਹ ਮੁਫਤੀਆਨੇ ਅਜ਼ਾਮ ਨੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਟੋਰੀ ਅਲਾਮਾ ਤਕੀ ਅਸਮਾਨੀ। ਉਹ ਫਿਰ ਅਲਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਕਹਾਣੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ। ਇਸ ਵਕਤ ਹਮ ਮਾਰੂਫ ਕਹਾਣੀ ਨਿਗਾਰ ਜਨਾਬ ਅਹਿਮਦ ਅਦਨਾਨ ਤਾਰਿਕ ਸਾਹਿਬ, ਜੋ ਕਿ ਗ੍ਰੇਟ ਨਾਵਲਿਸਟ ਔਰ ਪੋਇਟ ਵੀ ਹੈ, ਉਨਕੇ ਸਾਥ ਉਨਕੀ ਰਹਿਸ਼ਗਾਹ ਪਰ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਰਾਸ਼ਿਦ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਹੈ ਔਰ ਅਹਿਮਦ ਅਦਨਾਨ ਤਾਰਿਕ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਭਾਈ, ਬੜੇ ਭਾਈ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹੈਂ ਔਰ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਅਦਬ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ, ਲਿਟਰੇਚਰ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਸਰ ਆਪ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਂ। ਆਪ ਨਾਵਲੋਂ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਬਤਾਇਆ ਜ਼ਰਾ ਰਾਸ਼ਿਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਕਿ ਆਪਕੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਨਾਵਲ ਜੋ ਥੇ ਜਬਾਰ ਤਕੀਰ ਕੇ ਨਾਵਲ, ਉਨਕੇ ਕਿਆ ਕਿਆ ਨਾਮ ਹੈ? ਜਬਾਰ ਤਕੀਰ ਕੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਬਤਾ ਰਾਸ਼ਿਦ ਸਾਹਿਬ ਕੋ, ਰਾਸ਼ਿਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਖੁਦ ਪੜ੍ਹਾ ਹੋਇਆ ਉਨਕਾ ਸਭ ਪਾਂਚ ਲਾਖ ਥਾ ਫਿਲੋਸਫਰਸ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਲੰਗੜਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਥਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਨਗਮਾਨਾ ਆਪਕਾ ਜੋ ਪਸੰਦੀਦਾ ਹੈ ਲਾਲ ਸ਼ਾਹ ਉਨਕਾ ਨਾਵਲ ਥਾ, ਜਾਨ ਜੋਖਮ ਕੀ ਕਹਾਨੀਆਂ ਥਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਨਕਾ ਆਧਾ ਆਦਮੀ ਥਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਜਬ ਇਹ ਸ਼ੇਖ ਗੁਲਾਮ ਅਲੀ ਐਂਡ ਨੇ ਉਨਕੋ ਛਾਪਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਆ, ਤੋ ਚੋਰੇ ਚੱਕਾ ਚੌਧਰੀ, ਆਧੀ ਰਾਤ, ਰਾਇਤੀ ਟਿਕਟ ਫਿਰੋਜ਼ਤਾਨਸ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਥਾ। ਇਹ ਕਿਸ ਸਦ ਮੇਂ ਆਪਨੇ ਬੜੇ ਹੋਏ? ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਤੋ ਸਭੀ ਛਪੇ ਥੇ 70s ਮੇਂ, ਲੇਟ 70s ਮੇਂ। ਤੋ ਲੇਕਿਨ ਬਾਅਦ ਮੇਂ ਯੇ ਫਿਰੋਜ਼ਤਾਨਸ ਵਾਲੇ ਰਾਇਤੀ ਟਿਕਟ ਵਗੈਰਾ ਨਾਵਲ ਜੋ ਹੈ ਯੇ ਤੋ ਛਪਤੇ ਰਹੇ, ਬਾਕੀ ਨਾਵਲ ਜੋ ਹੈ। ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਥਾ ਕਿ ਆਪਨੇ ਯੇ ਕਿਸ ਸਦ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹੇ ਥੇ? ਮੈਨੇ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਤੱਕ 78 ਮੇਂ ਮੈਨੇ ਮੈਟ੍ਰਿਕ। ਆਜ ਤੱਕ ਉਨਕੇ ਨਾਮ ਤੱਕ ਆਪਕੋ ਯਾਦ ਹੈ? ਮੁਝੇ ਉਨਕੇ ਕਰੈਕਟਰਸ ਤਾਂ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ, ਜੋ ਉਨਕੇ ਫਿਨੋਲੋਜੀ ਕਰੈਕਟਰ ਥੇ ਵੋ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ, ਸਟੋਰੀ ਔਰ ਪਲਾਟ ਵੀ ਯਾਦ ਹੈ। ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ। ਅੱਛਾ, ਵੈਸੇ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਜੋ ਨਾਵਲ ਲਗਾ ਥੇ ਉਨਮੇ ਆਪਕੇ ਫੇਵਰੇਟ ਜੋ ਥੇ, ਸਭਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਨਕੋ ਆਪ ਲਾਈਕ ਕਰਤੇ ਥੇ, ਕੌਨ? ਜਬਾਰ ਤਕੀਰ। ਜਬਾਰ ਤਕੀਰ ਹੀ ਥੇ। ਉਨਕਾ ਸਭਸੇ ਪਹਿਲਾ ਨਾਵਲ ਥਾ ਖਜ਼ਾਨੇ ਕਾ ਰਾਜ਼, ਉਹ ਯੇ ਕੁਛ ਛਪਾ ਥਾ 60s ਮੇਂ ਔਰ ਆਲ ਟਾਈਮ ਵੋ ਕਹਤੇ ਨਾ ਜੀ ਬੈਸਟ ਸੈਲਿੰਗ ਨਾਵਲ ਥਾ। ਕਿਸ ਦਰਜ ਨੇ ਛਾਇਆ ਗਿਆ ਥਾ? ਯੇ ਫਿਰੋਜ਼ਤਾਨਸ ਨੇ ਛਾਪਾ ਥਾ। ਔਰ ਜਬਾਰ ਤਕੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਜੋ ਸਭਸੇ ਬੜੀ ਬਾਤ ਥੀ ਵੋ ਯੇ ਥੀ ਕਿ ਉਨਕੇ ਜੋ ਪਹਿਲੇ 7 ਨਾਵਲ ਥੇ ਯਾ 8 ਨਾਵਲ ਥੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਯੂਨੈਸਕੋ ਕੇ ਨਾਮ ਯਾਫਤਾ। ਆਪਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮੰਗੂ ਹੈ, ਬਾਰ ਬਾਰ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਟੀਵੀ ਪੇ ਚਲਾ ਹੈ। ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੰਗੜਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ, ਖਜ਼ਾਨੇ ਕਾ ਰਾਜ਼, ਯੇ ਐਸੀ ਹੈ ਜਿਨਕੋ ਫਿਲਮਾਈਜ਼ ਵੀ ਕੀਆ ਗਿਆ ਔਰ ਯੇ ਉਨ੍ਹੀਂ ਕਾ ਖਾਸਾ ਥਾ, ਬਹੁਤ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਿਖਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਵਾਬ ਤੋਂ ਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਖਾਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਥਾ ਉਨਕਾ, ਸੋਸ਼ਲ ਤਬਾਦਾਤ ਲਿਖਤੇ ਥੇ ਔਰ ਉਹ ਕਿਆ ਖੂਬ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਇਸਕੇ ਇਲਾਵਾ ਦੀਗਰ ਜੋ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਮੁਸੰਨਫ ਥੇ, ਜੈਸੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅਸਰੀ ਹੈ, ਯੇ ਹਮੀਦ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਉਨਕੋ ਵੀ ਆਪਨੇ ਪੜ੍ਹਾ? ਯੇ ਮੈਨੇ ਸਭ ਕੋ ਪੜ੍ਹਾ ਹੈ, ਅਜ਼ੀਜ਼ ਅਸਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਰਾਜ਼ ਯੂਸਫੀ ਸਾਹਿਬ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸਈਦ ਲਖ ਸਾਹਿਬ, ਯੇ ਤੋ ਇੱਕ ਮਕਬੂਲ ਅਨਵਰ ਦਾਊਦੀ ਸਾਹਿਬ ਥੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਇੱਕ ਲੰਬੀ ਲਾਈਨ ਹੈ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਰੇ ਹਮਾਰੇ ਸਾਜ਼ਾਂ ਹੈ। ਆਪ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਸੇ ਸਭਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਖਣੇ ਵਾਲੀ ਜੋ ਲੇਡੀ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ੁਬੈਦਾ ਸੁਲਤਾਨਾ ਥੀ ਹਮਾਰੀ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਪੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਤਨਾ ਮਤਨੂ ਲਿਖਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਸੋਚ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਪੇ ਉਹ ਅਫਰੀਕਾ ਕਾ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖ ਰਹੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਜੋ ਪਾਊਚਰ ਸੇ, ਇੱਕ ਸਿੰਬਾ ਜੋ ਬੜਾ ਸਿੰਬੋਲਿਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਵਾਂ, ਵਾਈਟ ਮੇਨ ਹੈ ਉਸਕੀ, ਉਸਕੋ ਵੋ ਟੁਕੀ ਨਾਮਾ ਨਾਮ ਨਾਮੀ ਬੱਚਾ ਜੋ ਹੈ ਉਹ ਬਚਾਤਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਪੇ 20 ਬੱਚੀਆਂ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਯਤੀਮ ਖਾਨੇ ਮੇਂ ਰਹਿਤੀ ਹੈ ਦਾਰੁਲ ਬਿਨਾਰ ਮੇਂ, ਤੋ ਉਨਕੀ ਵੋ ਹਿਲੇਰੀਅਸ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਥੀ। ਚਾਰ ਹਿੱਸੇ ਉਸਕੇ, ਸ਼ਮਸੀ ਜਾਦੂਗਰ ਵੋ ਇੱਕ ਤਰਜਮਾ ਥਾ, ਵਿਜ਼ਰਡ ਵਾਂਟ ਵਿੰਕਲ ਉਸਕਾ ਤਰਜਮਾ ਥਾ, ਵੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਾ, ਸਹਿਰਾ ਕੇ ਦਿਓ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਆਖਰੀ ਮੁਹਿੰਮ, ਮਤਲਬ ਐਕਸਟਰਾਆਰਡਨਰੀ, ਸ਼ੀ ਵਾਜ਼ ਬ੍ਰਿਲੀਅੰਟ, 100 ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾਵਲ। ਫਿਰ ਸਲੀਮਾਨ ਸਦੀਕੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲਿਖਾ, ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਪ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਕਰ ਇਜਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਨਾਮ ਆਤਾ ਹੈ, ਸੋਨੇ ਕਾ ਬੁੱਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਾ, ਐਕਸਟਰਾਆਰਡਨਰੀ। ਔਰ ਉਹ ਜਿਤਨੇ ਮਸ਼ਾਹੀਰ ਹੈ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਦੋ ਬੰਦੋਂ ਸੇ ਮੈਂ ਮਿਲਾ ਹੂੰ, ਵੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਮੀਟਿੰਗ ਮੇਂ ਥੇ ਹਮ, ਤੋ ਮੇਰੀ ਉਸ ਵਕਤ ਪਹਿਲੀ ਕਿਤਾਬ ਛਪੀ ਤਜ਼ੀਨੋ ਜ਼ਿਲੀਆਂ, ਤੋ ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋਏ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣ ਕੇ ਲਈ, ਤੋ ਸਭ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਜੀ ਆਪਕੀ ਕਿਤਨੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ।
ही सेड कि जी मेरी 87 बुक्स हैं। तो मैं हैरान हो कि अपनी वो किताब छुपाने लग गया कि यार इतने बड़े बड़े राइटर बैठे हैं। तो मैं एक किताब लेके आ गया। बाद में पता चला कि जो सैयद जाकिर इजाज़ साहब ने अपने ज़माने में फिरोसंस के लिए रिसर्च करके बड़े मुशाहिर की वो छोटी छोटी किताबें शाया की थी पॉकेट साइज, उनकी कॉपी करके उनमें से 3-3 सफ़े प्रेस ही करके तो उन्होंने वो 87 बुक्स जो अपनी छुपा ली। तो वो तब मुझे कुछ थोड़ा सा हिम्मत हुई कि चलें ठीक है, मतलब जो है ना जी इस तरह। उसके बाद हमारे जो हैं मकबूल जहांगीर साहब, बहुत बड़ा नाम है। उसके बाद ये यूनुस असरा साहब, उनका बहुत बड़ा नाम है, मतलब रहीम साहब थे। उसके बाद हमारे महराज साहब थे, मतलब एक्स्ट्राऑर्डिनरी नाम है। अच्छा, ये जो अपने फिर कराची के मैं वकार मौसम साहब, ठीक है जी, हाजी राव पारेख साहब का नावल हमारे द्वारा, हमारे जितने ही थे लेकिन उनका नावल छप गया, ए अमीर साहब। उसके बाद तोरा किला काजी ने बहुत ज़्यादा लिखा है। उसके बाद ये अहमद जकी काजमी साहब, उन्होंने बहुत ज़्यादा, फिर बरकाती साहब को कौन बोल सकता है, सही लफ साहब। हाँ जी, अच्छा ये जिन जिनका आपने नाम लिया, ये बच्चों के नाम के हवाले से बहुत बड़े नाम है जी, बिल्कुल ठीक है ना। अच्छा, इनको आपने पढ़ाया, इनमें से किसी से मुलाकात का शर्फ भी हासिल किया? इश्ताक अहमद साहब से बहुत आखिरी दिनों में मुलाकात रही। अभी रिसेंटली बहुत मैंने कोशिश की सलीम अहमद सदीकी साहब को, मैंने जितनी तंजीमें हैं उनको भी इंस्पायर किया कि उनके मरने से पहले मतलब हम उनको कोई एक्नॉलेज करें, शायद उनकी ज़िंदगी को 2-3 साल बढ़ गए। सही बात है। लेकिन जितनी हमारी तंजीमें हैं वो आपको पता है, वो उन्होंने बेसिकली प्रॉब्लम उनका ये होता है कि वो NGOs उनको सपोर्ट करती हैं और उन्होंने सिर्फ अपने प्रोग्राम कंडक्ट करवाने होते हैं वो अपना स्कोर करने के लिए, उनको किसी से कोई ख़ास हमदर्दी नहीं होती। और बहुत से लोग ऐसे हैं इन कामों में जिनको बेसिकली जिन्होंने पढ़ा ही नहीं, और आई एम वेरी सॉरी टू से बहुत से लोग हमारे बच्चों के अदब में आजकल ऐसे हैं जिन्होंने बच्चों का अदब पढ़ा नहीं। जिस इरा को हम गोल्डन इरा कहते हैं कि जी बच्चों का अदब का गोल्डन इरा था, उसको तो इन्होंने पढ़ा ही नहीं। ठीक। अच्छा सर, ये बताएं कि आपने बच्चों के जो अखबार के साथ बच्चों की मैगजीन आती है उनमें भी लिखा है? बहुत ज़्यादा। ज़्यादा किस में? ज़्यादा मैंने दुनिया में जो उनका बच्चों का था तारे ज़मीन पर, उसमें बहुत सी कहानियाँ मेरी शायद हुई। इसी तरह पाकिस्तान का पिछले अब 6 माह से उनका वो एक पेज रह गया, अदरवाइज़ बहुत बड़ा पेज और वो कलर छापते थे, उसमें बहुत सी कहानी। और अभी रिसेंटली जो है वो अकील अंजन साहब मेहरबानी करते हैं, बच्चों जगमग मोती कंडक्ट करते हैं जहाँ पाकिस्तान के, तो उसमें वो गल्पन मैगजीन की शक्ल में होता है ये मैगजीन की। अच्छा, ये पता है कि आप इमरोज़ के बच्चों की दुनिया में क्या लिखते रहे? इमरोज़ में मेरी पहली तहरीर शाया हुई थी मशरक में, इमरोज़ में। उन दिनों में मैं 11 साल का था, तो कंपटीशन करवाते थे, एक कंपटीशन था कि आप माँ को ज़्यादा पसंद करते हैं बाप को, तो एक पर्टिकुलर एज तक था कि 12 और 13 तक था कि इतनी एज में आप लिखें कि कौन पसंद है और क्यों। तो मैंने लिखा था कि मुझे मेरे फादर पसंद है, मैं अपनी माँ के साथ रहता था, कि जी वो सिगरेट नहीं पीते, बेसिकली इट वाज अ लाइन। लेकिन ये है कि मेरे उस झूठ से मेरे फादर ने कहा इसने बोला तो झूठ ही है, लेकिन इसको सच करने के लिए उन्होंने सिगरेट छोड़ा। वाह जी वाह। अच्छा अच्छा, तो अब तक आपकी बुक्स कितनी बच्चों के जो हवाले से नावल या किताबें कितनी नावल पे आ चुकी है या कितनी अभी पाइपलाइन में है? अभी नावल मेरा एक छप है, उस वो एक मेथड के तौर पे मैंने नावल वो लिखा है। उसमें हमने जिन बच्चों को इग्नोर किया है वो हमारी बच्चियाँ हैं। बेसिकली पिछले 36 साल से मैंने नहीं देखा कि कोई नावल ऐसा छपा हो जिसमें किसी बच्ची को हीरोइन के तौर पे यूज़ किया हो। अब जो जेंडर है वो 10 साल के बच्चे जो हैं, 12 साल के बच्चे, उनको तो ये भी नहीं पता कि मैं लड़की हूँ या लड़का, तो उनको हम इग्नोर करके बिठा दिया हमने। तो बेसिकली मैंने जो नावल लिखा उसमें 2 बच्चियाँ हैं, वो अपने भाइयों के साथ एक एडवेंचर करती हैं, वीरान जजीरे का राज उसका नाम है नावल का, मकतबा जदीद उनका। आपको पता है इब्राहिम रामे हनीफ रामे साहब के बेटे ने खुफिया जजीरा लिखा था और बड़ा पॉपुलर हुआ था जी, जी। तो अब उनके अंकल हैं रामे साहब, हसन रामे, हसन रशीद रामे साहब, उन्होंने मेरा वो नावल शाया किया। बेसिकली मेरी अब कोई 30 के करीब हो गई हैं किताबें जो छपी हैं, और 12-14 मेरी पाइपलाइन में नेशनल बुक फाउंडेशन की तरफ से दास्तान अमीर हमजा को मैंने री राइट किया है। उसमें ये था कि मकबूल जहांगीर साहब ने जो लिखी और बड़ी पॉपुलर हुई, उसमें बेसिकली इन्होंने जिक्र किया था ईरानियन कनेक्शन का, अरेबिक ईरानियन जो आज भी टग ऑफ वार चल रही है,
तो उसमें वो शहजादी मेर निगार का जब एंड होता है तो बेसिकली वो दास्तान मेरे अंदर ख़त्म कर दी। लेकिन मेरे अंदर जो करेक्टर हैं वो जैसे वो पुराने नुस्खे चले आ रहे हैं उसमें यह है कि वो पहलवान थे और इस्लाम कबूल करने से पहले वो मतलब एडवेंचर थे उनके, वो मुल्क फतह करते थे तो उसमें उनकी मल्टीपल मैरिजेज होती थी तो उधर उनके शहजादे जो हैं वो जंगों में काम आ जाते थे तो वो खास से ज़्यादा एडवेंचर थे वो। फिर मैंने हर करेक्टर को उसकी जगह पे पुट इन किया ताकि वो स्ट्रेट हो जाए और बच्चों के लिए हिलेरियस भी हो। उनके जो एक बड़े बेटे हैं जिसको बहुत ज़्यादा जिनको नाम है रुस्तम पेहतन अलम शाह, वो बेसिकली शहजादी मेर निगार से नहीं थे, वो रोम का शहजादा था तो वो पहले ही पैदा हो गया था शहजादी मेर निगार से भी। तो बाद में जब ये कबाद शहरियार जो ईरानियन कनेक्शन से इनका बेटा होता है तो वो जब कत्ल होता है और शहजादी मेर निगार कत्ल होती हैं तो ये ख़त्म करते हैं, लेकिन मैंने वो सारा एडवेंचर जो है वो कंटिन्यू करना। अच्छा अहमद अदनान तारक साहब, आपके मुतलक ये नहीं पता चला कि आप पुलिस में माशाल्लाह SHO है, तो ये अदबी शौक और ये पुलिस बहुत मुतजाद सी चीज़ें नज़र आती हैं, शौक कैसे ये कमर भाई? शौक सारे पूरे कर लेते हैं, किसी का कोई खुफिया शौक है वो भी पूरी कर लेते हैं, किसी का कोई ज़ाहरी शौक है वो भी पूरा कर लेते हैं। बेसिकली शौक होने की बात है, अब किसी को शौक ही नहीं ज़्यादा, मैं जॉब में भी हूँ तो मैं कोई और किसी खराफात में मुझे शौक हो तो मैंने पूरा तो कर लेना है, लेकिन यह है कि ये मेरा बचपन का शौक था तो सभी कहते तो हैं, लेकिन अल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि मुझे एक बीमारी के बाद अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पे मौका दिया कि चले आपका शौक है तो पूरा कर। सही बात है। अच्छा दूसरी बात ये कि काफ़ी लिखने वाले दोस्तों से मुलाकातें होती रहती हैं, लेकिन अक्सर लोगों का देखा है मैंने कि वो अपना रिकॉर्ड जो है ना संभाल के नहीं रखते, तो क्या आपके पास अपनी जो तहरीरें बुक्स या जो भी आज तक शायद वो उसका रिकॉर्ड मौजूद है आपके पास? हाँ जी, मैंने शुरू वाली जो 70s की थी वो मैंने बड़ी कोशिश से कुछ गैदर किया है, कुछ नहीं मिला, लेकिन ये है कि somehow मतलब जो मैं ये बताने जोगा हो गया हूँ सबूत के साथ के मैं लिखता रहा हूँ पहले तो काफ़ी चीज़ें पढ़ी। सेकेंडली ये कि जब से 2013 के बाद जब मैंने रीस्टार्ट किया तो उसके बाद तो तकरीबन सारा रिकॉर्ड सारे अखबार मौजूद हैं, सारे मैगजीन मौजूद हैं, किताबें तो नहीं। अच्छा इसके अलावा आपके मतलब पता चला है अभी रियाज कादरी साहब ने बताया कि आप बड़े जुनून की हद तक बुक्स जो बच्चों के नावल वगैरह हैं वो बच्चों की किताबें जो हैं बच्चों के अदब के हवाले से वो जमा करने के शौकीन हैं, लाइब्रेरी बनाई हुई है, क्या वाकई कहाँ से ये सोर्स कहाँ से आती हैं बुक्स आपके पास? मैंने ड्यूटी समझ के ये किया है, बेसिकली मैं आइडियलाइज नहीं करता इन किताबों को, मेरे दौर के सारे लोग जो हैं उनकी ख्वाहिश थी कि ये किताबें कलेक्ट हो जाए, हिम्मत मैंने की, अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया बीमार करके कि चले मैं मीन्स थे, मैं मुख्तलिफ शहरों में चला जाता था वहाँ जाके लाइब्रेरी ढूंढता था, मैं बीमार था पेन थी, लेकिन इसके बावजूद गाड़ी में मुझे यूँ लगता था जैसे मैं पैरालाइज नहीं हूँ, गाड़ी मूव फॉरवर्ड होती थी तो वो मुझे वो फीलिंग ख़त्म होती थी, तो इसी अरसा मैंने फिर वो कलेक्ट किया। बेसिकली ये मेरे मदर के साथ मेरा टाइम था और शी वाज हेडमिस्ट्रेस तो ज़्यादा उनके स्कूल से ये किताबें आती थी, फिरोसंस के मर्जर होते थे, फिरोसंस का इनके साथ कांटेक्ट होता था हायर सेकेंडरी स्कूल्स के साथ तो वो सभी बच्चे पढ़ते थे तो मैं ज़रा प्रिविलेज था क्योंकि मेरी वालदा हेडमिस्ट्रेस थी तो मुझे किताबें सारी मिल जाती उसके बाद फिर ये शौक डिवेलप, तब भी मेरी एक लाइब्रेरी होती थी छोटी उम्र में भी, उनकी जिल्दें मैं खुद ही करता था, मतलब वो सारी चीज़ें मेरे पास पड़ी होती थी जल्द करने के लिए, जल्द से महफूज हो जाती था श्योर श्योर उसके पीछे वो नाम का ये बचपन से मुझे था, तो अब तो अल्लाह का करम था कि चले मेरे मीन्स थे मैं जा सकता था हर जगह से ये कलेक्ट की, क्योंकि अगर आखिरी नुस्खा किसी चीज़ का आपको पता है उसमें पकौड़े बिक जाएँ तो उसके बाद तो वो एक्सटिंक्ट ही होना है ना, तो बेसिकली मैं किताबें अब ख़रीद लेता हूँ, मोर देन वन भी ख़रीद लेता हूँ, क्योंकि चले किसी और चाहने वाले के पास जाएंगी तो ये महफूज हो जाएगा, वो आगे से आगे चलता रहेगा। तो आजकल वैसे बुक्स रखने का रिवाज इतना ज़्यादा तो नहीं है, हमारी भाभी आपके शौक में क्या मुगल तो नहीं? ना ना शी इज़ इंस्पायर्ड, वो समझिए कि मैं ऐसा लगता नहीं जितना मतलब जो है ना चाहिए उसे मुझे मतलब एक्सप्लोर करने का मौका मिलता है एंड शी लाइक्स इट वेरी मच, और वो समझती है कि शी इज़ कंपेनियन ऑफ माई लाइफ, तो वो समझती है कि मेरा एक कंपेनियन या मेरा जो हस्बैंड है अगर वो मतलब लिखता है या कोई काम कर रहा है सोशल तो शी इज़ पार्ट ऑफ दिस।
अच्छा ये बताइए कि जो आप लिखते हैं ज्यादातर आपकी कहानियों के मौजूदात क्या है, टॉपिक क्या है? मैंने बच्चों के लिए ज़्यादा लिखा है, तो बच्चों को बेसिकली मैंने सैरें करवाई बहुत ज़्यादा, तो यानी मुहिमाती मुहिमाती भी। सेकंडली ये कि मैंने एडवेंचर। सारी दुनिया देखी पाँव से, तो इस वजह से वो एक छोटा सा एडवेंचर भी लें, या एनिमल स्टोरीज हैं उसमें ये है कि अभी अटलांटिक ओशन का कोई एनिमल है तो वो मेडिटेरेनियन तक अगर जाता है साथ, तो उसको करेक्टर लेके, तो वो रास्ते में जो सारा सफ़र है वो मतलब जो है ना जी उसमें जितने एनिमल्स हैं, जो हैबिटेट है उनके मतलब हम लिख सकते हैं। तो सेकंडली ये है कि मोहल्ले से मैंने निकाला बेसिकली, उनको एक फैंटसी वर्ल्ड में ले गया हूँ कि चलें बच्चे जो 35 रुपये खर्च करते हैं तालीम तरबियत लेने के लिए, तो उनको वो अपनी चॉकलेट मिस करते हैं, तो चले उनको कुछ मिले भी। हम नहीं करेंगे तो वो डोरेमोन देखेंगे, खाएंगे चॉकलेट, देखेंगे डोरेमोन और भीम, फिर आपको गिला होगा कि ये सही बात। हॉरर हेनरी देख रहे हैं या ये, फिर वो उनका कल्चर देखेंगे। तो हमें नानी दादी बन के, जैसे बचपन में होता था तो इनको सुलाने के लिए किसी पर्टिकुलर टाइम पे, फिर इनको मॉरल लेसन देने के लिए, सही तो बात, महसूस सही करेगा बात। इस तरह में। अच्छा ये तालीम तरबियत आप अक्सर आपने काफी जिक्र किया, ये क्या मैं पाकिस्तान से पहले का शाया होने वाला श्योर पाकिस्तान श्योर, हाँ का वाहिद जी हाँ जी, चिल्ड्रन मैगजीन है, बिल्कुल बिल्कुल। तो इसमें आपकी अब तक कितनी तकरीबन तहरीरें हैं या जिन्हें कह लें कि कहानियां हाँ जी, शाये हो चुकी मेरे हैं? को 5 साल तो पहले छपी थी 78 से, उसको तो रहने दें, लेकिन अब ये एक तरह का रिकॉर्ड है। बहुत से लोग क्लेम करते हैं कि जी मेरी जी 100 कहानियाँ होगी, दैट इज़ नॉट रिकॉर्ड। रिकॉर्ड ये है कि एक नया राइटर आए और उसकी पहली कहानी शाया वो तालीम तरबियत में, और उसके बाद 84 कंजेक्टिव मंथ हो चुके। दिस मंथ वाज 84 मंथ हो गए 84th कंटिन्यूअसली, कंटिन्यूअसली। और इसमें और इसमें ये नज़म कह रहे हैं या कहानी कह रहे हैं? नज़में भी छपी हैं, कहानियाँ भी छपी हैं, और कई दफ़ा तो ऐसा हुआ है कि एक मौका ऐसा था जब थोड़ा सा तालीम तरबियत को ज़्यादा टाइम देना पड़ा, तो उसमें कोई मेरा ख्याल मेरी दो दो कहानियाँ भी शायद। अच्छा, मिजाब में भी आपने तबादले किए? बच्चे जो हैं जिनके लिए मैं लिखता हूँ 5 to 10 है, तो ठीक। उनको अच्छे मजाक की मज़े की स्टोरी सुना के हूँ मैं, मतलब उनको वो सीड्यूसिव कहानियाँ तो हम सुना नहीं सकते। सही है। तो कभी सोचा आपने कि अपना भी मैगजीन निकालने का, श्योर आफ्टर माई रिटायरमेंट, व्हाट एल्स यानी आई एम, इरादा है आपका? श्योर श्योर श्योर, और मैंने क्या करना है, सही बात। जो मैं कर रहा हूँ उसी को करना है। तो ये जो आपकी कहानी है, खासतौर पे मैं बच्चों के हवाले से बात कर रहा हूँ, ये इनके आइडियाज प्लान वगैरह आपको कहाँ से मिलते हैं? सारी दुनिया से, मैं पढ़ता बहुत हूँ ठीक है ना, लोग आपकी बहुत ज़्यादा बिखरी पड़ी है, वो सारी दुनिया की कहानी है। मुझे तो फुर्सत ही नहीं मिलती इतनी कि मैं बैठ के सोचूं जी कोई कहानी। अगर आप एक्सप्लोर करते हैं सारी दुनिया को, तो जितने मुल्क हैं उनकी बियॉन्ड लिमिट्स बहुत सी कहानियाँ हैं। इफ़ दे आर री टोल्ड इन फ्रेंच, कहानी आपको युगंडा की एंड इट इज़ री टोल्ड इन फ्रेंच, और वो अलजायर की कहानी है और फ्रेंच में रिटोल्ड हो रही है, तो ऑल दी स्टोरीज शुड बी इन पाकिस्तान टू फॉर आवर चिल्ड्रन। ये सुनी सुनाई कहानियाँ हैं और माँ बोली कहानियाँ हैं, इनकी कोई लिमिट नहीं, ना इनका कोई राइटर है। अगर आप के पास अच्छा आइडिया है उसको लिखें, ना लिखें तो फिर ये भी मेरी ड्यूटी है कि मैं उन कहानियों को बच्चों तक पहुँचाऊँ। इसमें मिसलीडिंग ये हो जाती है बात कि बहुत से लोग कहते हैं जी कि आप तर्जमा करते हैं, तो भाई इसमें क्या है, तर्जमा जो मैं तर्जमा करता हूँ, मैं अगर किसी राइटर का तर्जमा करता हूँ, तो एक मैंने सिंपल एग्जाम्पल आपको देनी है कि त्रिमुएड पर मैं नाम लिख लूँ अपना, तो मेरा तो नहीं हो जाएगा ना त्रिमुएड। जी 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 ज़रा सारी दुनिया राइटर्स को जानती है जो हमारे पास अवेलेबल है। लोक कहानियाँ ऐसी चीज़ हैं जिनके राइटर कोई नहीं, ये माँ बोली कहानी है, तो ऊपर लिखते थे हम कि ये तंजानिया की लोक कहानी है ये जो है, लेकिन वो पाकिस्तानी मोल्ड करके पाकिस्तानी बच्चों को देते। अच्छा लोक कहानियाँ के हवाले से चले बात हो जाए, आपकी काफ़ी लोक कहानियाँ शायद हुई हैं, मैं पूछना ये चाहूँगा कि क्या वो रियली वहाँ की लोक कहानियाँ होती हैं या आप अपनी तरफ से उनमें इजाफा करते हैं? नहीं, वो मिथ हैं, वो उन्हीं मुल्कों की हैं, लेकिन वो कुछ सिमिलैरिटी उनमें हो जाती है, जैसे आप कह लें कि श्रीलंका, थाईलैंड, इवन कंबोडिया, ये सारा इंडिया का जो कल्चर है इस पे वो खासा असर है इन पे, और ये सारा हिंदू है वो एक इस पे वो चाहता है। इस तरह की सिमिलैरिटीज मुख्तलिफ जोन में हैं दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में। यूरोपियन कंट्रीज़ की जो स्टोरीज हैं उनमें फेरी टेल्स जो हैं वो आप देख लें, उसमें वो
बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स का जिक्र है, बहुत ज़्यादा सर्दी का जिक्र है, तो मैंने तो इसको भी बाइफरकेट किया है। मैंने तो अभी अकेडमी ऑफ लेटर्स की तरफ से मैं एक किताब उनको बना के भेजी, उन्होंने मुझे कहा तर्जमा करके भेजे, तो मैंने मुख्तलिफ राइटर्स की एक एक कहानी ली और साथ उनका बकायदा एक इंटरव्यू नहीं कह सकते आप, इंट्रो करके दिया कि ये बंदा जो था जैसे जैक लंडन था, वो जैक लंडन वो लिखता था बच्चों के लिए, लेकिन वो बहुत एक्सप्लोरिंग स्टोरीज थी उसकी, क्योंकि वो उसको सारी उम्र खजाने ढूंढने का बड़ा शौक था बर्फीले इलाकों में, तो उसकी सारी स्टोरीज देखें वो पोलर बेयर्स पे हैं, बर्फ़ पे हैं, तो एक एक कहानी लिख के भेजी कि जी इस बंदे का ये शौक था ये इस तरह का। एनर ब्लाइटन डेफिनेटली फेरी टेल्स लिखती हैं, हांस क्रिश्चियन एंडरसन मास्टर पीस है उनकी सारी, अब ऑस्कर वाइल्ड ठीक है जी, इसके अलावा जो है ये अपने रेडयार्ड किपलिंग, अब वो सारी उम्र उसकी इंडिया में गुजरी, तो उसने वो सारी जंगल बुक्स लिखी, जो आज हर तीसरे दिन नई स्टोरी आ जाती है जंगल बुक। अच्छा, आपके दौर के आपके अहद के जो बच्चों के लिखने वाले हैं, जो आप जिनसे आपका तारुफ है, कुछ नाम लें आप उनके बताएं कौन कौन। आई हैव टू से टू नेम्स, वन इज मिस्टर अलीकुन सर कसूर गालिबन, फ्रॉम कसूर इज ओनली वन इज अ जेन्युइन राइटर, काफी बिग आइडियाज, ही डजंट नीड कि वो अडॉप्ट करे किसी को, यानी उसके अपने मौजू इतने हैं कि वो किसी को पकड़ा ही नहीं देता। सही बात। इब्ने आस कराची में, ठीक है, वो बेसिकली मैं समझता हूँ कि शायद वो कहानी में अली अहमद सवर टॉप पे हो, लेकिन इब्ने आस के पास बहुत से मीन्स हैं, वो आपको मुख्तलिफ कहानियाँ देता है, वो अडॉप्ट भी करता है, लेकिन उसकी भी मकसद उसका भी यही होता है कि वो बच्चों को मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी कहानी हो। अच्छा, अब मजीद क्या आपके इरादे हैं, क्या चाहते हैं बच्चों के अदब के हवाले से, क्या बेहतरी होनी चाहिए बच्चे, यानी बच्चे किताब की तरफ मायल हो, बच्चे जो हैं उनको पहले आप स्पेसिफाई करें कि बच्चे किसको कहते हैं। मेरी नज़र में वो 5 से 10 साल के बच्चे, 5 साल से पहले जो हैं वो पढ़ना नहीं जानते, ठीक, 10 साल के बाद जो है वो पढ़ना छोड़ देते हैं बच्चों की कहानियाँ, और यही एक इलास्टिसिटी वाली एज है जिसमें हम खींच के थोड़ा बहुत उन बच्चों को उनकी तरबियत कर सकते हैं। अगर आप 12-13 साल के बच्चों के लिए लिख रहे हैं तो सॉरी, आपकी कोई जगह नहीं है बच्चों के मैगजीन्स में, बच्चों के मैगजीन ऐसे हैं जिनको 5 से 10 साल के बच्चे पढ़ते हैं, 12 से 13 साल के जो है इमरान सीरीज स्टार्ट कर लेते हैं या नसीम आजादी तक पहुँच जाते हैं। ठीक। अच्छा सर, आप अपनी लाइब्रेरी हमें दिखाना पसंद करेंगे, देखना चाहेंगे, बड़ा इश्तियाक है। जी, मौजूद सामने नहीं सकता, हम जनाब अहमद अदनान तारिक साहब के घर उनके इंटरव्यू कर रहे हैं, जनाब राशिद कमर साहब जिन्होंने बड़ी प्यारी गुफ्तगू की है, बच्चों के अजीम राइटर और अदीब, और अहमद अदनान तारिक साहब ने अपनी ज़िंदगी के बारे में बहुत अच्छी बातें बताई हैं।